फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल टेक्निकल प्रॉब्लम्स एंड सॉल्यूशन में खुशामदीद। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को हायर की वॉशिंग मशीन 80 118 BL जो मॉडल नंबर है, इसका जो गियर बॉक्स है उसके बारे में बताऊंगा कि वो हम डायरेक्ट कैसे चेक कर सकते हैं। क्योंकि बाज़ दफ़ा हमें घर में इस्तेमाल करते वॉशिंग मशीन जब हम इस्तेमाल करते हैं तो बाज़ दफ़ा जब हम स्पिन पे लगाते हैं तो जो मशीन की आवाज़ है वो बहुत ज़्यादा हाई होती है, लाइक फाइटर जेट, जिस तरह कोई जहाज़ वगैरह करीब से गुजरा हो। तो उसके लिए बेसिकली आप लोगों ने क्या करना है, ये जो मैं 3 बटन पुश मैंने किए हैं, वाटर लेवल का, स्प्रे का और पावर का, तो वो आपने करने हैं इस तरह। जब लाइटें ब्लिंक होंगी तो ये इस सारी लाइटें ब्लिंक हुई है तो इसका मतलब है कि जो हमारी प्रोग्रामिंग है वो ठीक है, इनमें से कोई भी जो फंक्शन है वो ख़राब नहीं है। तो दोबारा मैंने फिर वैसे किया, वाटर लेवल, स्प्रे और पावर जो बटन है मैंने इन तीनों को पुश किया है और यहाँ पे C1 था, ये जो प्रोग्रामिंग चेक करने के लिए है, और उसके बाद मैंने C2 के लिए स्प्रे के बटन को पुश किया। तो ये C2 पे आ गया और यहाँ पे ये जो है C2, ये बेसिकली वॉश को चेक करने का तरीका है। डायरेक्ट ये आप देख सकते हैं कि ये जो है वॉश वो डायरेक्ट चेक हो रही है। और दोस्तों, मैंने आज अपना व्हाट्सएप नंबर यहाँ पे वीडियो में मेंशन किया है और मैं जो है डिस्क्रिप्शन में भी करूँगा कि आप लोगों को अगर किसी भी किस्म की प्रॉब्लम और गाइडेंस चाहिए तो आप मुझे व्हाट्सएप पे रब्ता कर सकते हैं। क्योंकि जो काफ़ी दोस्त हैं वो कमेंट में पूछते हैं, तो उस तरह जो सही है ये मैं समझ नहीं पाता। तो इस तरह आप अपनी वॉइस के ज़रिए या जैसे भी ये टेक्स्ट या पिक्चर के ज़रिए आप मुझे बता सकते जी। तो हमने इसे स्पिन के लिए लगा दी है। C3 जो है ये यहाँ पे स्पिन करेगी। स्पिन का जो टाइम है वो 5 मिनट का है। तो अभी स्पिन जब ये स्टार्ट करेगी तो आप जो नॉइज़ है वो सुन सकते हैं कि ये जो नॉइज़ है ये कितनी जो है कि माहौल में शोर पैदा करती है। तो अभी ये स्टार्ट होगी आई थिंक, और जो इसकी गियर बॉक्स की आवाज़ है वो आप सुन सकते हैं। ये जो आवाज़ है ये गियर बॉक्स की, और इसका जो रिटार्डर मतलब गियर बॉक्स है उसके जो बेयरिंग है वो ख़राब हो चुके हैं और ये रिप्लेस होता है, ये रिपेयरेबल नहीं है। ये जो गियर बॉक्स है वही जी। तो गियर बॉक्स चेंज करने के बाद हम दोबारा फिर से चलाएंगे डायरेक्ट स्पिन पे। तो अब आप नॉइज़ चेक कीजिएगा और इससे पहले जो नॉइज़ थी वो चेक कीजिएगा कि कितना डिफरेंस है, और जो हमारा प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो चुका है।